साथियों, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ हमारे सीने में बलगम क्यों जम जाता है। बहुत खांसने पर भी वो बाहर नहीं आता, बहुत परेशान करता है। अगर यही तकलीफ़ छोटे बच्चों को होती है तो बच्चे खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं और रोते हैं, पूरी पूरी रात सोने नहीं देते, लेकिन कफ निकल कर बाहर नहीं आता। इसका कारण क्या है? अगर आप इस बात को जानना चाहते हैं तो वीडियो में बने रहिए। मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा और उसको सही करने का भी बिल्कुल सटीक तरीका बताऊंगा। अगर आपने पूरा वीडियो देखा तो खांसी के लिए, सीने में जमा हुए बलगम को बाहर निकालने के लिए, छाती में हुई अकड़न को दूर करने के लिए आपको किसी दूसरे नुस्खे की आवश्यकता नहीं होगी, दूसरी किसी दवा की आवश्यकता नहीं होगी, किसी अंग्रेजी दवा की आवश्यकता नहीं होगी। सबसे पहले मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि हमारे सीने में बलगम क्यों जम जाता है, कि जल्दी सही करने के चक्कर में हाई एंटीबायोटिक का प्रयोग करते हैं। सीने में, गले में बलगम सूख जाता है और वो सूख करके चिपक जाता है, सीना भारी हो जाता है, खांसते खांसते सीने में दर्द होने लगता है, बड़ी जटिल स्थिति हो जाती है। अगर ऐसी स्थिति आपके साथ कभी बनती है, ये समस्या आपके परिवार में आपको, किसी बच्चे को, बड़े बूढ़े को, किसी को भी होती है, अगर आपके मिलने वाले को होती है तो आप उसको भी ये शेयर कर सकते हैं। तो मैं जो आपको दवा बताने जा रहा हूँ इसका प्रयोग करें, बलगम गलने लगेगा और निकल कर के बाहर आ जाएगा, खांसी हरी हो जाएगी, आपको खांसने में तकलीफ़ नहीं होगी। 1-2 दिन में जब कफ निकल जाएगा तो खांसी भी ठीक हो जाएगी। जादू वाला काम कुछ नहीं है कि पीते ही तुरंत खांसी, बलगम बाहर, खांसी खत्म, ऐसा तो कभी नहीं होता। आपको करना क्या है, मार्केट की दवा है, कोई घरेलू नुस्खा नहीं है, कुछ औषधियाँ आपको बाज़ार से लानी है, फिर औषधि तैयार करेंगे। आप पंसारी की दुकान पे जा कर के बहेड़ा लेकर के आइए, और जो दूसरा पदार्थ है वो लाना है आपको बांसा, अड़ूसा भी इसको कहा जाता है, और जो तीसरा पदार्थ है वो काली मिर्च, और अगर चौथा पदार्थ अगर लाना चाहते हैं तो चौथा पदार्थ भी ला सकते हैं, कंटकारी, कटहेरी। ये सारी चीज़ें आपको जहाँ भी जड़ी बूटियाँ मिलती हैं वहाँ से उपलब्ध हो जाएंगी, मिल जाएंगी। बहेड़ा 20 ग्राम, बांसा 20 ग्राम और कंटकारी 20 ग्राम, तीनों को बराबर बराबर ले लीजिएगा। अगर इनको 20-20 ग्राम ले रहे हैं तो काली मिर्च को 5 ग्राम लें। विधि मैं बता रहा हूँ, बना के नहीं दिखा रहा हूँ। एक बर्तन लें और उसको चूल्हे पे रख दें, उसमें कम से कम 4 गिलास पानी डालें, छोटे छोटे टुकड़े करके, बहेड़े के छोटे टुकड़े कर लें। इनकी जो पत्तियाँ आएंगी, बांसा की पत्तियाँ, कंटकारी की पत्ती, काली मिर्च, इन सब को तोड़ करके छोटा छोटा कर लें और उस जल में डाल दें और उसको उबलने दें। गरम करते जाएं, उबलने दें। आपको जब लगे कि 1 गिलास रह गया है, 4 गिलास जल में जब 1 गिलास रह गया है, एक तरफ कर लें, उसमें से जो भी अवशेष बचेगा उसको फेंका जाएगा, और जो नीचे शरबत बनेगा उसमें से 2 चम्मच देने से ही खांसी बिल्कुल सही, बलगम बिल्कुल बाहर। सबसे बेहतरीन उपाय, एक बहुत ही ज़बरदस्त आयुर्वेदिक औषधि, इसका प्रयोग करेंगे तो आपको खांसी, सीने में जमा बलगम, सर्दी, दमा, सारी तकलीफ़ें बिल्कुल रामबाण इलाज है, बिल्कुल दूर हो जाएंगी, कोई डाउट नहीं। आज के वीडियो में केवल इतना ही है।
अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, अगर आपको दवा फ़ायदा करे तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं बिल्कुल सटीक जानकारी आपके लिए लेकर आता हूँ और इसी तरीके की मैं जानकारी आपके लिए लेकर आता रहूँगा। उसका आप प्रयोग करके आप घर के वैद्य बन सकते हैं, अपना इलाज खुद कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।